अस्सलाम वालेकुम। ये है ओप्पो का रीनो 15 5 जो है 12 256 वाला वेरिएंट है हमारे पास, और कलर है हमारे पास ब्लू। तो इसको हम करने जा रहे हैं अनबॉक्स। ये हमें लिड मिल जाती है, इसको हम साइड पे करेंगे डिवाइस। सबसे पहले देखते हैं कि हमें एसेसरीज में क्या मिलता है। चार्जर है इसका 80 वाट का, सुपर बुक में आता है। और केबल हमें मिल जाती है टाइप ए टू टाइप सी, और एक सिम पे इजेक्टर मिल जाता है। ये इसकी हो गई एक्सेसरीज। और अब हम देखते हैं कि हमें वारंटी कार्ड और मैनुअल बुक, और ये हमें एक अदद मिल जाता है पाउच। पाउच की अगर हम बात करते हैं, ट्रांसपेरेंट है, और बैक इसकी हार्ड है जो प्लास्टिक में आता है, और साइड इसकी जो है वो हमें सॉफ्ट प्लास्टिक सिलिकॉन में मिल जाती है। काफ़ी खूबसूरत पाउच है, अच्छा पाउच है। अभी हम लगा के कि इसको ट्राई करेंगे। अब देखते हैं, आते हैं हम डिवाइस पे। ब्लू कलर में है, बहुत ही खूबसूरत पैकिंग में, जैसे सैमसंग के फ़ोन आती है, सैमसंग की पैकिंग आती है। तो देखते हैं हम इसकी फर्स्ट लुक। माशाल्लाह, क्या लुक है। ट्वाइलाइट ब्लू कलर बहुत खूबसूरत है। ये इसकी मैट हमें मिल जाती है, और ऊपर हमें ये शाइनी मिल जाता है। इसका कैमरे का लेंस, 3 कैमरों का सेटअप हमें मिलता है इसका। 50 मेगापिक्सल मेन रेयर है, और 50 मेगापिक्सल का दूसरा लेंस है, और 8 मेगापिक्सल इसका टेलीफोटो कैमरा है। साथ में फ्लैश लाइट मिल जाती है, और काफ़ी स्लिम एंड स्मार्ट फ़ोन है। 7.89 mm की थिकनेस के साथ। और सबसे बड़ी बात ये मिल जाता है हमें एलुमिनियम फ्रेम में। एलुमिनियम फ्रेम में है, और डिस्प्ले इसका काफ़ी खूबसूरत है, बहुत बेजल-लेस है और बहुत ब्राइट है। 1200 इसकी पिक नेट ब्राइट है, जो कि हमें बहुत ब्राइट डिस्प्ले मिलने वाला है। और 120 हर्ट्ज इसका रिफ्रेश रेट है डिस्प्ले का। और बहुत खूबसूरत इसका डिस्प्ले हमें माशाल्लाह मिल जाता है। और अगर हम इसके बाकी स्पेक्स की बात करते हैं, इसके चिपसेट की अगर हम बात करें ना, तो वो हमें मिलता है स्नैपड्रैगन 7 Gen 4 और 4 nm का चिपसेट। बैटरी की जहाँ तक अगर हम बात करें, तो 6500 nm की 6500 mAh की बैटरी है। और उसको चार्ज करने के लिए जो हमें इसका चार्जर मिलता है 80 वाट है। सुपर बुक में सुपर बुक में हमें मिल जाता है 80 वाट, और साथ में 6500 की इसकी बैटरी मिल जाती है। और डिस्प्ले इसका बहुत ब्राइट है, बहुत कलरफुल है, बहुत खूबसूरत है, और बिल्कुल बेजलेस। और 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट है, और बहुत खूबसूरत डिवाइस है। और डिस्प्ले हमें इसका 6.59 इंच का इसका डिस्प्ले हमें मिलता है। एंड्रॉयड 16 के साथ है, और ये बिल्कुल आईफोन बनाया हुआ है। बहुत ही खूबसूरत इसका फ्रेम है, मेटल फ्रेम। ये इसकी बैक लुक है। और अगर हम इसके बात करते हैं सिमों की, तो ये ड्यूल फिजिकल में आता है। दोनों सिमें हमें इसकी फिजिकल मिलने वाली हैं, यानी फिजिकल ई या ई नहीं मिलने वाली है इसके अंदर। और अगर हम इसके हेडफोन जैक की बात करते हैं, तो 3.5 mm इसके अंदर जैक नहीं है, और टाइप सी है हैंड फ्री जैक इसका। और ड्यूल स्पीकर में ये आ जाता है, और एक अदद हमें यहाँ पे इसका ये मिल जाता है माइक। और अगर हम इसके स्पीकर चेक करते हैं कि इसकी साउंड इसका कैसा है, तो काफ़ी लाउड है। ड्यूल स्पीकर में है, काफ़ी लाउड है, और बहुत स्मूथ डिस्प्ले, बहुत स्मूथ डिस्प्ले। और अगर हम इसके कैमरे की बात करते हैं, तो हमें इसका जो कैमरा जूमिंग लेंस मिलता है वो है माशाल्लाह इसका 120 हर्ट्स, सॉरी 120 इसका एक्स जूम लेंस। और अगर हम इसके वीडियो की बात करते हैं, तो वीडियो पे हमें इसके जो मिलते हैं वो 4K और 60 FPS इसका पिक मिल जाता है रिकॉर्डिंग के लिए। यानी बहुत अच्छे कैमरे हमें मिलने वाले हैं इसके। ये इसकी बैक की लुक है। कलर इसका बहुत खूबसूरत है। इसके अंदर दो कलर आते हैं, एक ऑरा वाइट आता है, और एक टॉयलेट ब्लू आता है।
तो नो डाउट के ब्लू कलर काफ़ी खूबसूरत है। आईफोन 15 प्रो मैक्स या प्रो की सीरीज़ जो आईफोन की है उसकी तरह का ये कलर है, और उसी तरह की ये बिल्कुल लुक मिलती है एलुमिनियम फ्रेम में। बहुत खूबसूरत फ़ोन। अच्छा, इसकी स्पेशल चीज़ एक और भी है बैटरी के अलावा, कि ये हमें IP68 और 69 की इसकी वाटर एंड डस्ट रेजिस्टेंस के साथ हमें ये फ़ोन मिलता है, यानी ये पानी की डुबकी भी ये फ़ोन बर्दाश्त कर सकता है। अब हम अगर इसके प्राइस टैग की बात करें तो काफ़ी कॉस्टली है ये फ़ोन। जो इसमें 12 GB और 256 GB वाला वेरिएंट हमें ये वाला मिलता है, ये है 1,80,000 रुपये का। और अगर हम 512 GB पे जाते हैं तो वो 1,90,000 रुपये का है। तो फ़ोन नो डाउट काफ़ी खूबसूरत है, लेकिन बहुत एक्सपेंसिव हो जाता है। 5G सीरीज़ में है ये सारे इसके डिवाइसें। रेनो 15 की सारी 5G में आती हैं। 15F आता है और रेनो 15 आता है। फिर इसके अंदर प्रो सीरीज़ अलग आ जाती है। तो काफ़ी खूबसूरत, इसके बटन भी काफ़ी खूबसूरत हैं, और इसका स्टाइल भी बहुत खूबसूरत है। जो इसकी शेप है, जो इसका डिज़ाइन है, बहुत प्यारा है। और यहाँ पे रीनो ये ऊपर मेंशन है कैमरे के साथ, इसका एक टैग लगा हुआ लिखा हुआ है रीनो। तो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि आज की डिवाइस आपको कैसी लगी और हमारी वीडियो कैसी लगी। तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और लाइक करना ना भूलें। बहुत शुक्रिया। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।